निश्चित हार हो तब युद्ध में कूदे हो, तब अलग मजा है। लेकिन आपको वहां पता है कि आप हारोगे ही, उसमें आप अलग अलग नेचर प्रवृत्ति अपना शो करने लगो जो आपकी प्रवृत्ति है नहीं, ये बहुत गलत बात है, बहुत गलत है ना। बुक जब भी पढ़ते हो, बुक पे कर्ण का ही पढ़ते हो ना, अर्जुन का पढ़ा जाता है क्या रैली? बहुत रेयर। कर्ण ही क्यों पढ़ते हैं? कर्ण को पता था युद्ध हारेगा, फिर भी युद्ध में कूदा। लेकिन क्या उसने कुछ ऐसा नेचर प्रवृत्ति शो करी जो पहले से ना था उसका? नहीं। ध्यान रखिएगा इसे।